Good morning, dear students. Today we are going to start exercise 7.10. 7.10 integration by substitution. Integration by substitution. But in this exercise we use the definite integration. What? Definite integration. Clear? Very easy questions which is dependent on the independent integration, right? So firstly we proceed into indefinite integration. After that we put the limits. We get definite integration. Clear students? Same questions is there. Now, question number 1. X by x square plus 1 dx. Lower limit is 0 and upper limit is 1. Students, ये questions आपके substitution method से होंगे. तो substitution method के according आपकी limit भी change होगी ध्यान रखना. कैसे? बहुत ध्यान से देखना है. Put x square plus 1 is equal to t. And derivative is 2x dx is equal to dt and dx is equal to dt by 2x. Now students, limit change करेंगे when x is equal to 0 तो t की value 1 आएगी. चेक कर लें, x की जगह 0 पुट कर रहा हूं तो t की value 1 आएगी और when x is equal to 1 तो t की value आएगी 2. तो अब मैं जो क्वेश्चन करने जा रहा हूं यहां पर लिमिट प्रोसीड कर रहा हूं, लिमिट चेंज कर रहा हूं, तो 0 के रिप्लेस पर 1 एंड 1 के रिप्लेस पर 2, x डिवाइड बाय t एंड dt बाय 2x एंड x से x कैंसिल 1 बाय 2 बार इंटीग्रेशन ऑफ 1 बाय t dt अपर लिमिट लोअर लिमिट 1 बाय 2 इंटीग्रेशन ऑफ व्हाट log t and 2 by 1 to 1. So upper limit log 2, lower limit log 1 होगा, log 1 and we know that log 1 is 0. So your answer will be 1 by 2 log of 2. यही आपका answer होगा भाई. Question दोबारा फिर देखें, बहुत easy question है. Integration of x square by x by x square plus 1 dx. Now x square plus 1 को आपने t प्रोसीड पुट किया, derivative 2x dx is equal to dt and dx is equal to dt by 2x. When x is equal to 0 then t value is 1, when x is equal to 1 then t is 2. Now 1 to 2 x by t and dt by 2x, cancel out x to x and taking 1 by 2 outside by integration 1 by 2 1 by t dt and integration of 1 by t is log t, upper limit 2 and lower limit is 1. Proceeding limits and answer will be 1 by 2 log of 2. Pause the video and note down this question. Now students, I am taking question second. 0 to pi by 2 under root sin pi cos raised to power 5 phi d phi. Students, ध्यान देंगे 0 to pi by 2 sin phi we change cos square phi whole raised to power 2 and cos phi d phi. Next step, 0 to pi by 2 under root sin phi we convert the cos square phi is 1 minus sin square phi whole square cos phi d phi. Next, put sin phi is equal to t cos phi d phi is equal to dt, then d phi is equal to dt by cos phi. Same thing here friends. Now these limits are respect to d phi, but in substitution we arrange it t. Now change our limits with respect to t. When phi is equal to 0 then t is equal to also 0, because sin phi sin 0 is 0, right? Now when phi is equal to 90 yani pi by 2, so t value is 1 because sin 90 is 1. Now students,
integration of 0 to 1 here is under root t and 1 minus t square whole square and cos phi and d phi kitna likh diya dt by cos phi ye cos phi cancel ho gaya clear next easy hai agla step to kar lenge aap khud bhi a minus b whole square bol denge a square plus b square minus 2ab and open the brackets 0 to 1 root t plus t raised to power 4 में 1 by 2 एड़ करेंगे 9 by 2 minus 2t raised to power 5 by 2 dt भाई root t के अंदर multiply कर दी अब आप इसका integration करेंगे t raised to power 3 by 2 by 3 by 2 t raised to power 11 by 2 by 11 by 2 minus 2 t raised to power 7 by 2 by 7 by 2 and upper limit is 1 and lower limit is 0 अब आपको खुद करना है इसके बाद upper limit put करेंगे 1 फिर lower limit 0 lower limit 0 करेंगे तो सभी 0 हो जाएंगी अपर लिमिट पुट करेंगे देखिए 1 की पावर कितने कर लो 1 ही रहनी है ये हो जाएगा 2 by 3 plus 2 by 11 minus 4 by 7 next line LCM ले लिया बेटे कितना जाएगा LCM 231 7 3 जा 21 21 2 जा 42 plus नहीं हुई 77 टू जा 154 प्लस 42 माइनस 132 इसको सिंपलीफिकेशन करेंगे 196 माइनस 132 डिवाइड बाय 231 तो 4 9 में 3 का 6 64 बाय 231 ये आपका आंसर आ जाएगा दिस विल बी योर आंसर दोबारा देखिए क्वेश्चन को यहां पर रूट साइन फाई है कोस रेस टू पावर 5 फाइव को ब्रेक कर दिया कोस स्क्वायर का होल स्क्वायर इनटू कोस फाई डी फाई कोस स्क्वायर को ब्रेक चेंज कर दिया अपन माइनस साइन स्क्वायर फाई कोस फाई डी फाई तो साइन फाई को मैंने टी पुट कर दिया डेरिवेटिव ऑफ sin phi is cos phi d phi dt d phi is equal to dt by cos phi when phi is equal to 0 then t is equal to 0 and phi is equal to pi by 2 is t is equal to 1 so changing the limit here 0 to 1 root t 1 minus t square all square and you cancel out dt आपको इसका सिंपलीफिकेशन किया और ब्रैकेट्स को ओपन किया और अपर लिमिट एंड लोअर लिमिट पुट कर दी आपका आंसर आ जाएगा 64 by 231 यही आपका आंसर होगा Clear friends, pause the video and note on this question. Now friends, I am taking next question 0 to 1. Sin inverse 2x pi 1 plus x square dx. And we know that integration of 0 to 1, this is the formula of 2 tangent inverse x. 2 tangent inverse x. ये आपका फॉर्मूला होता है 2 टेंजेंट इनवर्स x का अब यहां पर आपको इंटीग्रेशन करना है यहां पे 2 नंबर 2 वो गए नंबर्स u into v राइट तो आपको इंटीग्रेशन बाय पार्ट करना दो फंक्शन है तो यहां पर फर्स्ट फंक्शन एज इट इज tan इनवर्स x एज इट इज हो गया और इंटीग्रेशन किया 2 का इंटीग्रेशन 2x माइनस डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट फर्स्ट का डेरिवेटिव 1 / 1 plus x square and integration of 2a is 2x dx next line 2x tangent inverse x minus integration of 2x divided by 1 plus x square dx now 2x tan inverse x tan body इधर ध्यान दें यदि आपने अच्छी तरह से किया हुआ है तो नीचे वाले फंक्शन को यदि मैं टी पुट करता हूं तो उसका ऊपर वाला डेरिवेटिव बनता है तो मैं यहां पर डायरेक्ट भी लिख सकता हूं log of 1 plus x square अब यहां पर आप लिमिट लगाएंगे लिमिट क्या थी आपके पास
जीरो टू वन, लिमिट क्या थी बेटे जीरो टू वन, अपर लिमिट पुट करेंगे टू टेंजेंट इनवर्स वन माइनस लॉग वन, वन और वन कितना हो गया टू, ये अपर लिमिट पुट होगी बेटे, माइनस लोअर लिमिट पुट करनी है जीरो, तो फर्स्ट तो जीरो जाएगा एंड लॉग वन बचेगा एंड वी आल्सो नो दैट लॉग वन आल्सो जीरो. नाउ टू टेंजेंट इनवर्स वन इज पाई बाई फोर माइनस लॉग ऑफ टू एंड कैंसल आउट हियर इज पाई बाई टू माइनस लॉग ऑफ टू, यही आपका आंसर होगा. दिस विल बी योर आंसर. इट इज वेरी इजी क्वेश्चन, लॉजिक है, फॉर्मूला याद होना चाहिए तभी आपका क्वेश्चन संभव है. साइन इनवर्स टू एक्स वाई वन प्लस एक्स स्क्वायर में आपने टू टेन इनवर्स एक्स लिखा, यदि आप भूल जाते हैं तो मैंने आपको पहले बताया था, आप ऐसे भी कर सकते हैं साइन इनवर्स टू एक्स डिवाइड बाई वन प्लस एक्स स्क्वायर, या आप यहाँ पर पुट करना है पुट एक्स इज इक्वल टू टेन थीटा, जब एक्स इज इक्वल टू टेन थीटा पुट किया तो साइन इनवर्स टू टेन थीटा, ये आपने डेरिवेटिव में भी किए हुए क्वेश्चन और इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में भी करवाए हुए हैं. नेक्स्ट लाइन में ये फॉर्मूला बन जाता है साइन टू थीटा का, और साइन से साइन कैंसिल तो टू थीटा एन थीटा की वैल्यू निकाल दी हमने टू टेन इनवर्स एक्स, तो यहाँ पर वही चीज आ गई जो मैंने यहाँ पर सॉल्व किया है. तो अब यहाँ पर यू इनटू वी वाला फॉर्मूला अप्लाई कर दिया, इंटीग्रेशन बाय पार्ट आप लिख सकते हैं यहाँ पर, इंटीग्रेशन बाय पार्ट सॉल्व किया है इसको मैंने, इंटीग्रेशन बाय पार्ट फर्स्ट एज इट इज इंटीग्रेशन ऑफ सेकंड माइनस डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट इंटीग्रेशन ऑफ सेकंड होल इंटीग्रेशन. जब मैंने इसका इंटीग्रेशन किया तो मुझे पता है कि इसका डेरिवेटिव होता है, तो मैं डायरेक्ट लिख दिया लॉग ऑफ 1 प्लस x स्क्वायर, फिर मैंने अपर लिमिट 1 एंड लोअर लिमिट 0, ये मैंने प्रोसीड कर दिया, मेरा आंसर आ गया. क्लियर स्टूडेंट्स, पॉज द वीडियो, नोट ऑन दिस क्वेश्चन. नाउ स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन, 0 टू 2 x रूट x प्लस 2 dx. अब स्टूडेंट इसको आप इंटीग्रेशन बाय पार्ट है सब्स्टिट्यूशन से भी कर सकते हैं, और दूसरा मैंने आपको बताया हुआ इस टाइप का क्वेश्चन भी, 0 टू 2 आपने x में 2 ऐड करना है और 2 सब्ट्रैक्ट करना है, और अंडर रूट x प्लस 2 dx. नेक्स्ट लाइन देखेंगे स्टूडेंट्स, इंटीग्रेशन ऑफ 0 टू 2 x प्लस 2 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे x प्लस 2 रेज टू पावर 3 बाय 2 माइनस 2 x प्लस 2 रेज टू पावर 1 बाय 2 dx. सिंपल सिर्फ ये क्या है, x प्लस 2 के साथ मल्टीप्लाई माइनस 2 के साथ. अब आप इसको इसका इंटीग्रेशन करेंगे, x प्लस 2 रेज टू पावर 5 बाय 2 डिवाइड बाय 5 बाय 2 माइनस 2 x प्लस 2 रेज टू पावर 3 बाय 2 डिवाइड बाय 3 बाय 2. अब आपको अपर लिमिट और लोअर लिमिट पुट करनी है, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है बेटे. अपर लिमिट पुट करेंगे व्हाट कितना आएगा बेटे, 2 बाय 5 2 और 2 4 4 रेज टू पावर 5 बाय 2 माइनस 2 टू जा 4 बाय 3 4 रेज टू पावर 3 बाय 2, ये तो हो गया अपर लिमिट. माइनस लोअर लिमिट पुट करेंगे 0, देन 2 बाय 5 x की जगह 0 पुट किया तो 2 रेज टू पावर 5 बाय 2 रह गया माइनस 4 बाय 3 2 रेज टू पावर 3 बाय 2, ये मैंने अपर लिमिट एंड लोअर लिमिट दोनों ही पुट कर दिए हैं. उसके बाद अब इसको सॉल्व करेंगे स्टूडेंट्स, सिंपलीफिकेशन मोड की तरफ ध्यान देंगे सभी, जल्दी समझ में आएगा आपको. 2 बाय 5 इसको देख सकते हैं 2 रेज टू पावर 2 होल रेज टू पावर 5 बाय 2 इसको वही माइनस 4 बाय 3 2 raised to power 2 all raised to power 3 by 2 minus 2 by 5 root 2 whole square all raised to power 5 by 2 minus 4 by 3 root 2 raised to power 2 all raised to power 3 by 2 इसको हम ऐसे ब्रेक करके लिख सकते हैं. After that 2 by 5 ये कैंसिल हो गया 2 से 2 and 2 raised to power 5 is 32 माइनस 4 बाई 3 ये कैंसिल हो गया 2 रेज टू पावर 3 इज 8, ये तो हो गया बेटे अपर लिमिट. आगे और समझ में सभी को, लोअर लिमिट पुट करते हैं 2 बाई 5 इससे कैंसिल हो गया रूट 2 की 5 टाइम्स, रूट 2 की 5 टाइम्स मल्टीप्लाई आएगी 4 रूट 2, कितने आएगी बेटे 4 रूट 2 माइनस 4 बाई 3 इससे कैंसिल रूट 2 की 3 टाइम्स 2 रूट 2 सॉरी 2 रूट 2. आगे
ये हो जाएगा बेटे 64 बाई 5 एंड 32 बाई 3 माइनस 4 टू द 8 रूट 2 बाई 5 एंड प्लस 8 रूट 2 डिवाइड बाई 3। अब आप इसको सिंप्लीफिकेशन कर लें, 64 माइनस 8 रूट 5 बाई 5 अलग से एंड 8 रूट 2 माइनस 32 डिवाइड बाई 3 अलग से, इतना लिख देंगे तब भी आपका आंसर करेक्ट माना जाएगा। दिस इज द योर आंसर। बहुत ध्यान से देखें बेटे पूरे क्वेश्चन को, ढंग से पॉज द वीडियो एंड नोट डाउन दिस क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन वेरी इजी, 0 टू पाई बाई 4 साइन एक्स बाई 1 प्लस कोस स्क्वायर एक्स। तो आपको यहां पर पुट करना है क्या, कोस एक्स इज इक्वल टू टी एंड डेरिवेटिव ऑफ कोस एक्स इज माइनस साइन एक्स, डीएक्स इज इक्वल टू डी टी एंड डीएक्स इज इक्वल टू व्हाट, डी टी बाई माइनस साइन एक्स। प्रोसीडिंग लिमिट चेंज करेंगे बेटे, व्हेन x इज इक्वल टू 0 तो t की वैल्यू 1 आएगी, चेक करो भाई cos 0 इज 1, व्हेन x इज इक्वल टू पाई बाई 2 तो t की वैल्यू आएगी 0। नाउ 1 टू 0 ऊपर sin x, डिनोमिनेटर में 1 प्लस t स्क्वायर एंड dt डिवाइड बाय माइनस sin x, sin कैंसिल माइनस 1 टू 0 1 ओवर 1 प्लस टी स्क्वायर स्टूडेंट्स एंड दिस इज द इंटीग्रेशन ऑफ टेन इनवर्स टी, टेन इनवर्स टी बार माइनस का साइन है। अब अपर लिमिट माइनस लोअर लिमिट भाई 0 बाय 0 है, टेन इनवर्स 1 व्हाट y by 4, यही आपका आंसर होगा। दिस विल बी योर आंसर, इट इज वेरी इजी क्वेश्चन। इन दिस क्वेश्चन cos x, पुट cos x इज इक्वल टू t एंड वी नो दैट डेरिवेटिव ऑफ cos x इज माइनस sin x, dx इज dt एंड dx इज इक्वल टू dt बाय माइनस sin x एंड व्हेन x इज इक्वल टू 0 देन t इज इक्वल टू 1, व्हेन x इज इक्वल टू pi बाय 2 देन t इज इक्वल टू 0। सो 1 टू 0 लिमिट sin x बाय 1 प्लस t स्क्वायर dt बाय 1 माइनस sin x, sin से कैंसिल हो गया माइनस बार एंड दिस द फॉर्मूला ऑफ टेन इनवर्स टी, अपर लिमिट एंड लोअर लिमिट एंड एट लास्ट पाई बाई 4 इज योर आंसर। पॉज द वीडियो नोट डाउन दिस क्वेश्चन। नेक्स्ट फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान से देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटे, इंटीग्रेशन ऑफ 0 टू 2 1 बाई एक्स प्लस 4 माइनस एक्स स्क्वायर डीएक्स, क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ गई इसके अंदर, और क्वाड्रेटिक इक्वेशन में जब आ गई है तो आपको रिजल्ट याद होना चाहिए कि किस टाइप से उस क्वेश्चन को करते हैं, इंटीग्रेशन करते हैं उसमें कैसे, बाई कंप्लीटिंग स्क्वेयर मेथड। ओके, वही आप अप्लाई करेंगे 0 टू 2 1 by 4 minus x square plus x लिख दिया students। Next step ध्यान देना, 0 to 2 1 by 4 minus x square minus x dx minus common ले लिया, उसके बाद students 4 minus x square minus x, x sub option is 1, 1 का half 1 by 2, तो 1 by 2 square मैंने add कर दिया और 1 by 2 square ही मैंने क्या कर दिया, minus कर दिया। Okay, after that 0 to 2 1 by 4 plus 1 by 4 minus x minus 1 by 2 whole square। Next friends, integration of 0 to 2 1 divided by 17 by 4 minus x minus 1 by 2 whole square dx। Next friends, integration of 0 to 2 1 by root 17 by 2 लिख सकते हैं इसको,
भाई 17 किसका स्क्वायर रूट होता है? रूट 17 का. 17 किसका स्क्वायर होता है? रूट 17 का. तो रूट 17 एंड 4 2 स्क्वायर माइनस एक्स माइनस हाफ होल स्क्वायर डीएक्स. आगे आप कर सकते हैं, फॉर्मूला बताया आपको 1 बाई ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर, फॉर्मूला आपको याद है. तो 1 बाई 2a log of mod of a minus x divided by a plus x plus c. यह फॉर्मूला इंडेफिनेट के लिए है. आप यहां पर c लिखने के बजाय आप इसको लिख करके अपर लिमिट एंड लोअर लिमिट आप इसके अंदर पुट कर देंगे, वही आपका आंसर होगा. क्लियर स्टूडेंट्स? देखिए 1 by 2a, 1 by 2a, a की जगह क्या लिखेंगे बेटे? root 17 by 2 log of mod of root 17 by 2 माइनस एक्स किया बेटे प्लस अपॉन रूट 17 बाई 2 प्लस एक्स किया है तो माइनस हाफ प्लस प्लस को लिखना है इसके अंदर. अपर लिमिट एंड लोअर लिमिट, अपर लिमिट 2 एंड लोअर लिमिट कितनी है? 0. नेक्स्ट लाइन में ये हो जाएगा 1 बाई रूट 17 लॉग अपर लिमिट पुट करेंगे बेटे रूट 17 बाई 2 माइनस 2 प्लस 1 बाई 2 डिवाइड बाई रूट 17 बाई 2 प्लस 2 माइनस 1 बाई 2. ये तो अपर लिमिट होगी, फिर लोअर लिमिट माइनस 1 बाई रूट 17 लॉग ऑफ रूट 17 डिवाइड बाई 2 प्लस 1 बाई 2 डिवाइड बाई रूट 17 बाई 2 माइनस 1 बाई 2 जो आपका आंसर आएगा. इसको सिंप्लीफिकेशन करके वही आपका आंसर होगा. क्लियर है? सिंपल क्वेश्चन था ये, रिजल्ट जरूर आपको याद होना चाहिए तभी आप इस क्वेश्चन को सोल्व कर पाएंगे, अदरवाइज आपका क्वेश्चन सोल्व नहीं होगा. Clear students, pause the video and note down this question. Students, now next question, which is very important, most important question, exam में कई बार पूछा गया है. Integration 1 to 1 by 3 to 1 x minus x square by x raised to power 4 1 by 3. मुझे इसका integration निकालना है. तो firstly मैंने क्या किया students, x common लिया. चलिए मैं दोबारा ही कर देता हूँ इसको. स्टेप बाय स्टेप से ला रहा हूं, ध्यान से सुनना सभी को इस क्वेश्चन को, ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है. देखिए बेटा, इंटीग्रेशन ऑफ 1 बाय 3 टू 1, आपने यहां x कॉमन लिया, 1 माइनस x क्यूब कॉमन लिया, तो ये 1 बाय x रह गया. वन रह गया होल रेस टू पावर 1 बाई 3 डिवाइड बाई एक्स रेस टू पावर 4 डीएक्स. क्लियर स्टूडेंट्स? मैंने क्या किया बेटे, एक्स कॉमन लिया है. दोबारा फिर करता हूं, इंटीग्रेशन ऑफ 1 बाई 3 और 1, यहां से सिर्फ अंदर ब्रैकेट्स के अंदर मैंने x क्यूब को मिल लिया, तो यहां पर बचा बेटे 1 बाई एक्स स्क्वायर माइनस 1 ओवर रेस टू पावर 1 बाई 3 डिवाइड बाई एक्स रेस टू पावर 4. नाउ इंटीग्रेशन ऑफ 1 बाई 3 टू 1, एक्स क्यूब बाहर निकलेगा, ये x रह जाएगा बच्चे 1 बाई एक्स स्क्वायर माइनस 1 ओवर रेस टू पावर 1 बाई 3 डिवाइड बाई एक्स रेस टू पावर 4 dx. Now, next step, integration of 1 by 3 to 1, here is 1 by x square minus 1 raised to power 1 by 3 and divide by x raised to power 3 dx. Clear hai? Now, students, put kar raha hu yahan par, put 1 by x square minus 1 ko maine t put kar liya and derivative karunga bete minus 2 by x cube. dx is equal to dt and dx की वैल्यू आ जाएगी क्या, माइनस एक्स क्यूब बाई टू डी टी. नाउ लिमिट भी पुट होगी, चेंज होगी व्हेन
x is equal to 1 by 3, then t की वैल्यू आएगी 8, when x is equal to 1, then t की वैल्यू आएगी 0, तो लिमिट उसी तरह से चेंज करनी है, 0 to 8, sorry, 8 to 0, ये ऊपर t पुट कर लिया, t raise to power 1 by 3, and x cube, और यहाँ पर x cube by 2, और dt, माइनस का साइन बाहर ले लेंगे, x cube से x cube कैंसिल हो गया, अब माइनस वन बाई टू बाहर निकल गया और टी रेस टू पावर वन बाई थ्री का इंटीग्रेशन टी रेस टू पावर फोर बाई थ्री बाई फोर बाई थ्री अपर लिमिट एंड लोअर लिमिट माइनस वन बाई टू ए रेस थ्री बाई फोर एंड टी रेस टू पावर फोर बाई थ्री और रेस टू पावर जीरो टू एट यानी अपर लिमिट लोअर लिमिट की बेटा तो माइनस थ्री बाई एट हो गया और यहां पर आपने जब जीरो लिमिट करी तो जीरो हो गया एंड लोअर लिमिट 8 रेस टू पावर 4 बाई 3 पुट की तो बेटा 2 रेस टू पावर 3 से कैंसिल हो जाएगा तो नेक्स्ट लाइन में माइनस 3 बाई 8 और ये बच जाएगा 16 देखो बेटे 2 रेस टू पावर 3 से 3 कैंसिल 2 रेस टू पावर 4 इज 16 तो माइनस माइनस प्लस 16 3 जा 48 48 बाई 6 8 6 जा 48 तो आपका जो आंसर आएगा वो 6 आएगा कितना आएगा 6 Clear students, it is very easy question and most important question. So your exercise is completed. Now in your today your homework, this exercise 7.10 from NCERT book and with examples, do your in your fair notebook. Clear students, thank you.